WHO has today issued a medical product alert for 4 contaminated medicines. अफ्रीकी मुल्क गम्बिया में कम से कम 66 बच्चों की मौत के बाद आलमी इदारे सेहत ने भारत के 4 खांसी के कफ सिरप के हवाले से अलर्ट जारी कर दिया है। WHO ने कहा है कि 4 हिंदुस्तानी खांसी के सिरप गुर्दों को नुकसान पहुंचाने वाले और गम्बिया में 66 बच्चों की मौत से मुंसलिक हो सकते हैं। WHO की जानिब से 29 दिसंबर को ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया को इस खांसी के सिरप के मुतालिक आगाह किया गया। इसके बाद सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुतल्लिका रियासती रेगुलेटरी अथॉरिटी को इस मामले के मुतालिक आगाह किया। ये अद्वियात हरियाणा के सोनीपत में मेडन फार्मास्यूटिकल्स नामी कंपनी ने तैयार की हैं। इन दवाइयों में प्रोमेथाज़ाइन ऑरल सोल्यूशन, कोफेक्सामिलिन बेबी कफ सिरप, मेका बेबी कफ सिरप और मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप शामिल हैं। WHO के डायरेक्टर जनरल ने एक बयान में कहा कि अब तक ये दवाएं सिर्फ गम्बिया में ही पाई गई हैं, लेकिन हो सकता है कि वो दूसरे ममालिक को भी बरामद की गई हों। आलमी इदारे ने दीगर ममालिक से तहकीकात करके इन अद्वियात को मार्केट से हटाने का मशवरा दिया है। WHO has today issued a medical product alert for 4 contaminated medicines identified in the Gambia that had been potentially linked with acute kidney injuries and 66 deaths among children. The loss of these young lives is beyond heartbreaking for their families. The 4 medicines are cough and cold syrups produced by Maiden Pharmaceuticals Limited in India. WHO is conducting further investigation with the company and regulatory authorities in India. While the contaminated products have so far only been detected in the Gambia, they may have been distributed to other countries. WHO recommends all countries detect and remove these products from circulation to prevent further harm to patients. दूसरी तरफ से मेडन कंपनी की जानिब से अभी तक इस पूरे मामले पर कोई बयान सामने नहीं आया है। ताहम कंपनी के सीनियर एग्जीक्यूटिव ने राइटर्स को बताया कि वो इन बच्चों की हलाकतों के मुतालिक तफसीलात गम्बिया के दवासाजों से हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, जिन्होंने ये दवाइयाँ मेडन से खरीदी हैं। उधर गम्बिया हुकूमत ने पूरे मुल्क में इन दवाइयों को हटाने के लिए घर घर मुहिम शुरू कर दी है। दूसरी तरफ से इन दवाइयों को मुज़र सेहत करार देने के बाद जम्मू कश्मीर में भी महकमे फूड एंड ड्रग कंट्रोल ने एडवाइजरी जारी की है। जॉइंट डायरेक्टर फूड की जानिब से जारी एडवाइजरी में बताया गया है कि अभी तक ये मालूम हुआ है कि खांसी और नज़ला ज़ुकाम की इन अद्वियात का इस्तेमाल जम्मू कश्मीर में नहीं होता है। फिर भी दवा फरोश और आम लोगों की जानकारी के लिए हमने अलर्ट जारी की है कि इन अद्वियात के इस्तेमाल से गुरेज किया जाए। इस खबर के सामने आने के बाद आम लोगों में फैली तशवीश के बीच डिप्टी ड्रग कंट्रोलर कश्मीर निगहत अंद्राबी ने कहा कि लोगों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं और अफवाहों पर कान न धरें। वहीं मरकजी महकमे सेहत की जानिब से जुम्मे को एक बयान में कहा गया है कि ये दवाइयाँ अभी तक बरामद के लिए ही तैयार की गई हैं, जबकि सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक ये दवाइयाँ अभी तक गम्बिया को ही भेजी गई हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, नो की कलम।